الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم بھائیوں بزرگوں اور دوستوں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں جو دین عطا فرمایا ہے یہ کامل و مکمل ہے زندگی کے ہر موڑ پر مکمل رہنمائی کرتا ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا جو باب بھی کھول کر دیکھ لیں اس میں ہمارے لیے رہنمائی موجود ہے رہبری موجود ہے اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو ہمارے لیے نمونہ بنایا مشعل راہ بنایا اور قرآن میں وہ واقعات بیان کیے جو میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے متعلقہ تھے تاکہ انسانیت کو راہ ملے بھٹکی ہوئی انسانیت سیدھی راہوں پر چلنا شروع ہو جائے تو آپ علیہ السلام کی زندگی کو میں عرض کر رہا تھا جس باب کو بھی اٹھا کر دیکھ لیں ہمیں رہنمائی ملتی ہے تو آپ کی زندگی کا ایک پہلو وہ بھی تھا جو آپ نے مشرکین مکہ کے ساتھ وہاں احزاب کے موقع پر ایک غزوے میں جنگ میں شرکت فرمائی جس کو ہم غزوہ احزاب کہتے ہیں جنگ خندق کہتے ہیں قرآن نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا یہ پہلو بھی بیان کیا اور باقاعدہ اس کے نام پر ایک سورت کا نام متعین کیا سورۃ الاحزاب وہ سورت اسی غزوہ احزاب سے متعلقہ ہے ہم پچھلے جمعوں سے اسی غزوہ احزاب کو کچھ دیکھ رہے تھے قرآن و سنت اور قرآن و سیرت اور قرآن و تاریخ اور قرآن و حدیث کی روشنی میں کہ اس واقعے کے اندر ہمارے لیے کیا کیا پیغامات پوشیدہ ہیں اللہ تعالیٰ اس واقعے سے ہمیں کیا سمجھانا چاہتا ہے تو اس کے لیے یقیناً پہلے اس واقعے کا علم ہونا ضروری ہے پھر ہمیں اس سے پیغامات بھی ملیں گے تو میں پچھلے جمعے جہاں پچھلے جمعے جہاں پہنچا تھا آخر میں وہ یہ تھی کہ جنگ خندق کے اندر دو مرحلے آتے ہیں ایک مرحلہ وہ تھا کہ جس میں مسلمانوں اور کافروں کی آپس میں باقاعدہ کسی نہ کسی درجے میں جنگ ہوئی تو وہ میں نے عرض کر دیا تھا اس کا نقشہ میں پھر عرض کر دیتا ہوں تاکہ ہمیں اس کو سمجھنا آسان ہو مثلا یہ جو دیوار ہے یہ دیوار خندق کھودی ہوئی ہے اس دیوار کی پرلی طرف دو بڑے قبائل ہیں جو مسلمانوں کے خلاف صف آ رہا ہیں ایک ان میں سے قریش کا ہے جن کے سردار ابو سفیان ہیں اور دوسرا بڑا قبیلہ بنو غطفان کا ہے جس کے سردار عیینہ بن حصن ہیں تیسرا یہودیوں کا بھی ایک گروہ ہے جس کے سردار حیی بن اخطب ہیں یہ تین قبائل موجود ہیں مسلمانوں کے خلاف جن کی ٹوٹل تعداد 10,000 ہے اور خندق کے اس پار مسلمان ہیں مسلمانوں کے لشکر کے پیچھے مدینہ منورہ شہر ہے شہر سے پیچھے بنو قریظہ کا محلہ ہے جو مسجد قباء کے قریب ہو جاتا ہے یہ وہاں کا محل وقوع ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہاڑی کی اوٹ لی ہوئی ہے تاکہ دشمن پیچھے سے نہ آ سکے اور پہاڑی کا نام سلع ہے سین لام عین اور وہ پہاڑی آج بھی موجود ہے تو یہاں تک ہم پہنچے تھے کہ مشرکین مکہ نے خندق سے گھوڑے کراس کر کے اللہ کے نبی سے دو بدو جنگ کی تھی اور اس میں ان کو بہت بری طرح شکست ہوئی تھی وہ میں نے عرض کر دیا تھا تو آخر میں میں نے یہ جملہ کہا تھا کہ جب مشرکین مکہ نے دیکھا کہ ہم جنگ کے بلبوتے پر مسلمانوں پر غلبہ حاصل نہیں کر سکتے اب ہمیں کوئی چال چلنی چاہیے جس سے ہم ان کو پیس کر رکھ دیں ورنہ دو بدو جنگ میں ہم ان کے پلے کے آدمی نہیں ہیں ہم ان کی ٹکر کے آدمی نہیں ہیں یہ ہم سے بڑے لوگ ہیں تو اب انہوں نے سازش کھیلی اب انہوں نے چال چلی انہوں نے کیا کیا کہ یہ جو تین بڑے قبائل تھے قریش جن کا بڑا سردار ابو سفیان تھا بنو غطفان جن کا بڑا سردار عیینہ بن حصن اور حارث بن عوف تھا تیسرا بنو نذیر جن کا بڑا سردار حیی بن اخطب تھا تو حیی بن اخطب کو ابو سفیان نے بھیجا کہ جو پیچھے بنو قریظہ ہیں ان کو کہو کہ وہ ہمارے ساتھ ہو جائیں تاکہ مسلمان درمیان میں آ جائیں پیچھے سے بنو قریظہ حملہ کر دیں گے آگے سے ہم ہوں گے مسلمانوں کو اور کوئی راستہ نہیں ملنا بچنے کا
तो ये इसी में पीसे जाएंगे। लेकिन ये पता था इन मुशरिकीन मक्का को कि बनू कुरैज़ा का हुज़ूर अलैहिस्सलाम के साथ शुरू से मुआहदा चला रहा है, जब से आप मदीना की रियासत में आए थे, कि हम एक दूसरे के खिलाफ जंग नहीं लड़ेंगे, हम एक दूसरे के खिलाफ दुश्मन की मदद भी नहीं करेंगे। यानी यहूदी हुज़ूर अलैहिस्सलाम से जंग भी नहीं लड़ेंगे मदीना में, और अगर कोई हुज़ूर से जंग लड़ने आया उसकी मदद भी नहीं करेंगे। इसी तरह मुसलमान खुद भी यहूदियों से नहीं लड़ेंगे, अगर कोई यहूदियों पर हमला करेगा तो उसका साथ भी नहीं देंगे। ये दोनों चूँकि एक ही रियासत के बाशिंदे थे, इन्होंने आपस में ये मुआहदा किया हुआ था कि हम एक दूसरे की कमर में चुरा नहीं घोंपेंगे। अब इसी मुआहदे के तहत बनू कुरैज़ा तो मुसलमानों पर हमला कर नहीं सकते थे, तो उन्होंने फिर यहाँ से हुयई बिन अख्तब को भेजा। वो सला पहाड़ी के पीछे से होता हुआ बनू कुरैज़ा के सरदार के पास पहुँच गया। उसके सरदार का नाम था काब बिन असद। काब बिन असद के पास गया और दरवाज़ा खटखटाया। उसने पूछा कौन? कहने लगा हुयई बिन अख्तब हूँ। हुयई बिन अख्तब मशहूर सरदार था, तो काब बिन असद भी बचा नहीं था, वो भी सरदार था, वो समझ गया कि ये क्यों आया है, ये मुझे अपने साथ मिलाने के लिए आया और हमारा तो मुआहदा हुआ पड़ा है। तो हुयई बिन अख्तब के दरवाज़ा खटखटाने के बावजूद, नाम बताने के बावजूद कि मैं हुयई हूँ, अंदर से बनू कुरैज़ा के सरदार काब ने दरवाज़ा नहीं खोला। ये बार बार कहता रहा दरवाज़ा तो खोलो, दरवाज़ा तो खोलो, बात करनी है तुमसे, बात करनी है तुमसे, वो दरवाज़ा नहीं खोल रहा था। आखिर में इसने फिर उसको ताना दिया, जज्बात के साथ कह रहा, कहने लगा इसलिए दरवाज़ा नहीं खोल रहा कि तेरे घर आके रोटी खाऊंगा, रोटी बजाना चाहता है। इस पर उसको गुस्सा आ गया, उसने कहा कोई मुझे रोटी का डर नहीं है, कहा फिर दरवाज़ा खोल। तो उसने ये जज्बाती वार करके उसे दरवाज़ा खुलवा लिया। जब दरवाज़ा खुलवा के अंदर गया तो उसको कहा कि मैं तेरे पास इसलिए आया हूँ कि तू हमारा साथ दे। साथ क्या दे? कि तू मोहम्मद के साथ किया हुआ मुआहदा तोड़ दे, उनसे कह दे कि हमारा तुमसे कोई मुआहदा नहीं, हम जो चाहें करें, जिसको चाहें अपने साथ मिलें, हम जिसके चाहें मिलें। आगे से जवाब सुनना। तो काब बिन असद कहने लगा देखो ये अच्छा नहीं है, जिसके साथ हमारा मुआहदा है मोहम्मद के साथ, हमें 5 साल होने को हैं, क्योंकि 5 हिजरी का वाक़ है, जब से वो मदीना में आया है उसने हमसे मुआहदा किया है, हमने उस आदमी को अमीन पाया है, खैन नहीं पाया, हमने उसको सादिक पाया है, झूठा नहीं पाया, हमने उसको मोतबर आदमी पाया है, धोखेबाज नहीं पाया, वो सरदार है मुसलमानों का, उसने कभी मेरे साथ खयानत नहीं की, कभी मुझे धोखा नहीं दिया, कभी खयानत नहीं की और कभी झूठ नहीं बोला, मैं भी कबीले का सरदार हूँ, मुझे भी जेब नहीं देता कि मैं झूठ बोल दूँ, खयानत कर लूँ। काफिर भी बोलता है कि मेरा नबी अजीम है, काफिर भी बोलता है कि मेरा नबी अमीन है, खायन नहीं है, सादिक है, कादिब नहीं है, मोतबर है, गैर मोतबर नहीं है। इसलिए कहा था मुजफ्फर वारसी ने, मेरा पैगंबर अजीम तर है, मेरा पैगंबर अजीम तर है, कमाल खल्लाक ज़ात उसकी, जमाल हस्ती हयात उसकी, बशर ही नहीं अजमत बशर है, मेरा पैगंबर अजीम तर है। और फिर आगे मैं वो अशार सुनाना चाहता हूँ जो मुजफ्फर वारसी ने इसी मौके से मुतलका गोया कहे थे। उसने कहा था जो अपना दामन लहू से भर ले, मेरे आका अपना दामन लहू से भर ले, मुसीबतें अपनी जान पर ले, जो तेग जन से लड़े निहत्ता, जो गालिब आकर भी सुलह कर ले, असीर दुश्मन की चाह में भी, मुखालिफों की निगाह में भी, अमी है सादिक है मोतबर है, मेरा पैगंबर अजीम तर है। फिर ये वही नबी है जो खंदा के मौके पर ऐसा अजीम है कि अजीम हस्ती होकर सबके सामने कुदाल पकड़ा हुआ है, सबके सामने फावड़ा पकड़ा हुआ है, आप मट्टी ढो रहे हैं, खंदक खोद रहे हैं, इतनी अजीम हस्ती होकर सहाबा के साथ मिले हुए हैं। तो इसको उसने कहा था मुजफ्फर वारसी ने, जिसे शाह शस जिहाद देखूं उसे गरीबों के भी साथ देखूं, लगे जो गरीब शाह ऐसा, नजर न धन सरबराह ऐसा, फलक नशी का जमीन पे घर है, मेरा पैगंबर अजीम तर है। खलवतों में भी सफ बसफ भी, वो इस तरफ भी वो उस तरफ भी, महाद मिम्बर ठिकाने उसके, वो सर बसजदा भी सर बकफ भी, कहीं वो मोती कहीं सितारा, वो जामियत का इस्तियारा, तहजीब व तमद्दुन का वो दर है, मेरा पैगंबर अजीम तर है। ये वो मेरा नबी है जिसको बारे में काब बिन असद भी कह रहा है कि वो अमी है, सादिक है, मोतबर है, कभी ख्यानत नहीं कि मैं उसके खिलाफ नहीं हो सकता। तो उसने खैर आखिर कर करा के मनवा ही लिया। ये नबी को सच्चा मानने के बावजूद भी फिसल गया, इसलिए कि उसे हुयई बिन अख्तब ने कहा था
कि अगर कल तुम शिकस्त भी खा गए तो मेरा मरना जीना तुम्हारे साथ है, मैं सरदार हूँ, मैं अपना कबीला छोड़ दूंगा, मैं तुम्हारे कबीले में आ जाऊँगा, अपनी ज़िंदगी तुम्हारे साथ गुजार दूंगा, तुम हमारा साथ दो, मैं बहुत बड़ा लश्कर लाया हूँ 10,000 आदमियों का, आज हम मुसलमानों को जड़ से उखेड़ कर जाएंगे। तो ये तैयार हो गया। जब ये तैयार हुआ तो फिर इसने अपने बंदों को बुलाकर काब बिन असद ने कबीले को बुलाया और कहा कि मोहम्मद के साथ किया हुआ हमारा कोई मुआहदा नहीं, हमने तोड़ दिए। जब वहाँ ये बातें चलीं, खलबली हुई, तो अल्लाह के नबी को इशारे मिले कि शायद उन्होंने मुआहदा तोड़ दिया, क्योंकि आप तो बनू कुरैज़ा कहीं हैं और आप फासले पर हैं, दरमियान में कुछ 2-3 किलोमीटर बन जाता है, आज भी इतना इससे ज़्यादा बन जाता है बल्कि। तो अल्लाह के नबी ने फिर 4 सहाबा को भेजा कि जाओ पता करके लाओ ये बात सच है कि उन्होंने मुआहदा तोड़ दिया हमारे साथ। आपने साद बिन मुआज को, साद बिन उबादा को, अब्दुल्ला बिन रवाह को, खवात बिन जुबैर रदी अल्लाह अनुम को भेजा कि जाओ पता करो मुआहदे पर कायम है या मुआहदा तोड़ दिया। आपकी फिक्र देखें, आपने उन्हें कहा कि देखो अगर तो मुआहदे पर बाकी हैं तो सबके सामने खुलेआम आकर मुझे बताना, भेजा उनको चुपके से, लेकिन अगर मुआहदा नहीं तोड़ा तो सबके सामने बता देना कि जो खलबली मची हुई मुआहदा तोड़ दिया वो नहीं तोड़ा, और अगर उन्होंने वाकई मुआहदा तोड़ दिया है तो मुझे फिर इशारे के नए में बताना, फिर खुल कर ना बताना, इसलिए कि सहाबा के हौसले पस्त ना हों। ये वहाँ गए, साद बिन मुआज़ ने उनसे बात की कि तुमने मुआहदा किया था, तो वो बदबख्त आगे से कहने लगे कौन सा मुहम्मद, कौन सा मुआहदा, फिर गए वो, इन्होंने वादे की याद दहानी कराई, मुआहदे की याद दहानी कराई, उन्होंने कहा कौन सा मुहम्मद, हम जानते ही नहीं मुहम्मद को, मुआहदे को। ये बड़े दुखी हुए, वापस आ गए। अल्लाह के नबी बैठे थे, जब ये पहुँचे तो साद बिन मुआज़ ने इशारे में कहा अज़ल कारा, अज़ल कारा में इशारा था, अज़ल कारा 2 कबीले थे, इन्होंने मुसलमानों में कहा था हुज़ूर अलैहिस्सलाम से कि आप 70 कारी हमारे पास भेजें तो हम उनको अपने पास रखेंगे और उनसे कुरान सीखेंगे। अल्लाह के नबी ने मदीना से 70 कुर्रा को चुनकर भेज दिया था, जब ये 70 कुर्रा वहाँ पहुँचे तो उन्होंने शहीद कर दिए थे, उन्होंने धोखा दिया था। तो इन्होंने उसी इशारे में आकर कहा कि अज़ल कारा, कि जैसे उन्होंने धोखा दे दिया था इन्होंने भी धोखा दे दिया है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम दुखी हुए, लेकिन आखिर जंग लड़नी थी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सोचा कि जिन अनसार ने मेरा साथ दिया था उन अनसार ने तो ये साथ दिया था कि मदीना में आप हमारे पास आएँ, हम आपको जगह देंगे, मैं उनको मैदान जंग में लेकर आए हूँ और वो मेरे साथ खुशी से आ गए हैं, अब अगर बनू कुरैज़ा हमला कर देते हैं, मुशरिकीन मक्का भी हमला कर देते हैं तो अनसार के तो घर तबाह हो जाएंगे सारे, तो मुझे उनके साथ ऐसा रवैया अख्तियार करना चाहिए कि इन्होंने हमारे साथ मोहब्बत की, हमारी नुसरत की, तो मैं कोई ऐसा तरीका करूं कि जिससे इनके घर ना तबाह हों। आपने फिर ये सोचा कि इनका जो बड़ा सर, इधर मैंने बताया था आपको खंदा के परली तरफ मैंने आपको 3 कबाइल गिनवाए थे, एक कुरैश जिसका सरदार अबू सुफियान, दूसरा बनू गतफान जिनका सरदार उयना बिन हसन और हारिस बिन औफ, और तीसरे बनू नज़ीर जिनके सरदार जो थोड़ी देर पहले हुई बिन अख्तब जिनका मैंने तस्करा किया था वो थे। तो आप अलैहिस्सलाम ने फिर ये प्लानिंग की कि आपने बनू गतफान का एक बहुत बड़ा मजमा था तकरीबन 3-4 हज़ार या लगभग 5 हज़ार के होगा, आपने उनके सरदार को बुलवाया, उनका सरदार आया, आपने कहा हम आपसे सुलह करना चाहते हैं कि आप इन तीनों का साथ, इन दोनों का साथ छोड़कर चले जाएं, कुरैश का भी और बनू नज़ीर का भी, ये पीछे थोड़ी तादाद में बच जाएंगे, ये भी 3-4 हज़ार बच जाएंगे, हम भी 3-4 हज़ार, इनसे हम निमट लेंगे, तो आप ऐसा कर लें सुलह कर लें हमसे कि हम मदीना की 1/3 पैदावार आपको दिया करेंगे खराज के तौर पर, आप ये लेकर ले हमारे साथ सुलह कर लें और आप इनका साथ छोड़कर अपने लश्कर को लेकर चले जाएं। तो उसके सरदार अड़ गए, वो कहने लगे कि नहीं हम आधी पैदावार देंगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया आधी नहीं हो सकती, तो उन्होंने कहा 1/3 नहीं हो सकती। आपने फरमाया अच्छा मैं सहाबा से मशवरा कर लूँ। आपने सहाबा से मशवरा किया, तो मशवरा तो बतौर ख़ास अनसार से करना था क्योंकि आप तो अनसार का भला कर रहे थे। तो जब आपने उनके सामने बात रखी तो साद बिन मुआज़ खड़े हो गए, कहा या रसूलल्लाह ये वही है या मशवरा है हमारे साथ। आपने फरमाया वही नहीं है। कहा आप इसलिए कर रहे होंगे ना कि हमारा भला हो, हम अंसारियों का। कहा या रसूलल्लाह ये गतफानी जब जिनके साथ अब सुलह कर रहे हैं ये जब हमारे पास पहले आते थे जब हम ज़माने जहलियत में थे हम इनको एक खजूर भी नहीं उठाने देते थे जब तक उसके पैसे ना दें या हमारी तरफ से मेहमान नवाजी ना हो। बग़ैर मेहमान नवाजी के बग़ैर पैसे दिए ये हमारे मदीने में से खजूर उठा कर नहीं खा सकते थे। आज हम इनको 1/3 पैदावार दे देंगे, हम इनके साथ लड़ेंगे, ला नुअतीहिम इल्ला सैफ, तलवारें देंगे हम इनको तलवारें, आप इजाज़त दें हम इनसे लड़ेंगे, हम नहीं देना चाहते। आपका चेहरा खिलखिला उठा, आप तो पहले यही चाहते थे, आप तो उन्हीं अनसार के लिए कर रहे थे। आपने सुना ठीक है,
आपने जाकर उनको पैगाम भिजवा दिया कि चले जाओ, ना आधा है ना तिहाई है, जाओ अब तलवारें फैसला करेंगी। वो बड़े शर्मिंदा हुए, को उनको पहले नज़र आ रहा था कि गेम हाथ से जा रही है, कुछ तो आ रहा था, वो लालच में पड़ गए। अल्लाह ने अपने नबी की मदद फरमाई, वो खायब व खासर होकर चले गए। जब वो वहाँ से चले गए और सहाबा इधर से ताज़ा दम हो गया कि नहीं हम इनसे लड़ेंगे, लेकिन उधर से साद बिन मुआज ये खबर भी दे चुके थे कि बनू कुरैज़ा हमला करना चाहते हैं पीछे से और वो हमारे खिलाफ हो चुके हैं। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिक्र हुई कि क्या किया जाए, तो आपने वहाँ कुछ ना कुछ आदमी भेज दिए। 200 आदमी का एक दस्ता आपने मदीना में मुतय्यन कर दिया ताकि वो हमारे ऊपर हमला करने लगें तो हमें पहले से पता चल जाए। उनकी हल्की फुल्की वहाँ शरारतें होती रहीं। एक छोटा सा किला था फारे नामी, जिसमें अजवाज मुताहरात और दूसरी ख़वातीन और बच्चे थे। वहाँ एक यहूदी किले के गिर्द चक्कर लगा रहा था ताकि इस किले के अंदर जो लोग हैं इन पर हमला करें, जो किला मदीने में था। हज़रत सफ़िया बिनत अब्दुल मुत्तलिब मेरे आका की फूफी, वो वहाँ ऊपर हवेली के छत पर से उनको देख रही थी। उन्होंने देखा कि एक नीचे यहूदी जा रहा है। उन्होंने हज़रत हसन को कहा कि आप जाएँ इसका काम तमाम कर दें, वो बूढ़े थे तो वो नहीं आ सके, इसलिए उनको वहाँ रखा हुआ था। तो हज़रत सफ़िया ख़ुद ऊपर से नीचे किले के अंदर, और जब देखा ना यहूदी दरवाज़ा क्रॉस करके आगे चला गया है, तो अब वो नीचे उतरी, वहाँ अंदर किले के अंदर ही उतरी। उन्होंने चुपके से दरवाज़ा खोला और एक खोंटा उठाया खैमे का, दबे पाँव चली, पीछे यहूदी आगे जा रहा था, पीछे जाके सर कूट दिया उसका, वो तो वहीं ढेर होके मर गया। जब वो मर गया ये फौरन वापस आ गई, दरवाज़ा बंद कर दिया। थोड़ी देर में उनके यहूदी आए, उन्होंने कहा हमारा बंदा गया था वहाँ किले की खैर खबर लेने, उसका क्या हुआ? उन्होंने देखा वो मरा पड़ा है, तो वो कहने लगे आपस में हम कहते नहीं थे कि मोहम्मद औरतों का अकेला छोड़ कर नहीं जाएगा, वहाँ कोई मजमा होगा फौजियों का भी, ये पीछे कुछ मुजाहिदीन भी छोड़ गए हैं, लेकिन कोई भी नहीं था, हज़रत हसन थे मर्दों में से या फिर औरतें थीं। तो वहाँ से तो ये कुछ कवर हो गया कि उन्होंने फिर उस किले पर दोबारा हमला नहीं किया, लेकिन ख़तरा अब भी बरकरार था कि किसी वक्त भी वो पीछे से हमला कर सकते हैं और मुशरिकीन आगा से मुसलमान दरमियान में पिस जाएंगे। ऐसे मौके पर मेरे अजीज़ भाइयों, शरीयत का एक दस्तूर है जो यहाँ बिल्कुल फिट होता हुआ नज़र आ रहा है, जब इंसान वो कर दे जो उसके बस में है और वो हो हक पर, फिर अल्लाह वो कर देता है जो उसके बस में नहीं होता। ये अल्लाह का हमेशा से दस्तूर चला रहा है, इंसान हक पर हो, हक रास्ता इख्तियार करे, जो बस में है वो सब कुछ लगा दे, जहाँ बेबस हो जाए वहाँ मेरे रब की कुदरत उतर आती है। अल्लाह के नबी हक पर थे, इसमें क्या शक है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ था सब लगा दिया, अपनी जानें, अपनी औकात, अपना सब कुछ लगा कर आप वहाँ बैठे थे सहाबा के साथ। जब सब कुछ कर दिया और बेबसी हो गई, अब मेरे रब का निज़ाम हरकत में आया। अब अल्लाह ताला ने अपने नबी की मदद की। नबी की मदद कैसे की? ये जो तीन सरदार इधर थे, इनमें एक बड़ा कबीला था बनू गतफान, एक कुरैश थे, एक बनू गतफान थे, एक बनू नज़ीर थे। बनू गतफान के छोटे सरदारों में से एक सरदार था नुआइम बिन मसऊद, अल्लाह ने उसके दिल में इस्लाम डाल दिया। उसने देखा कि हम हमेशा मुसलमानों से लड़ते रहे हैं, कभी फतह नहीं हुई, हमेशा इनके नबी ही हमारे ऊपर गालिब आते हैं, हो ना हो ये नबी सच्चा है, हम गलत इसके खिलाफ हुए पड़े हैं। अल्लाह ने उसके दिल में मोहब्बत डाल दी और वो कलमा पड़ गया। फिर वो चुपके से पहाड़ी के पीछे से आया, अल्लाह के नबी ने ओट में सिला पहाड़ी कर रखी थी, ये खंदक है, पहली तरफ तीन कबैल हैं, यहाँ आपके ओट में सिला पहाड़ी है, ये मदीना मनवरा शहर है, पीछे बनू कुरैज़ा का महल्ला है। तो वो पहाड़ी के पीछे से होकर अल्लाह के नबी के पास आया, कहने लगा मैं मुसलमान हो गया हूँ, मेरे लिए कोई खिदमत। ये ऐन उस मौके पर आया जब मेरे आका परेशान थे कि पीछे से बनू कुरैज़ा और आगे से मुशरिकीन मक्का, दरमियान में छोटी सी नफरी 3,000 मुसलमानों की। तो आपने फरमाया फूट डाल सकते हो इनमें? उन्होंने कहा यार सोलह ये कर सकता हूँ। आपने फरमाया तुम लड़ तो सकते नहीं, अकेला आदमी क्या करेगा, तुम हो सके तो इनको आपस में फूट डाल दो, बनू कुरैज़ा, बनू कुरैश, अबू सुफियान, बनू गतफान और बनू नज़ीर। बड़े बड़े तो ये तीन थे, बनू कुरैज़ा और अबू सुफियान वाला कुरैश और बनू गतफान। आपने फरमाया तीन में फूट डाल दो, हमारा काम हो जाएगा। उन्होंने कहा यार रसूल अल्लाह एक चीज़ की मुझे ज़्यादा दे दें कि जो भी बोलना हो बोल लूँ। आपने फरमाया अलहर्ब खुदअतुन, जंग चालबाजी का नाम होता है, जो तुम्हें समझ आए कह देना। वो वहाँ से उठा सीधा बनू कुरैज़ा के पास चला गया, महल्ले में जाकर उनके सरदार से मिला। तो काब बिन असद से, काब बिन असद से कहा कि जानते हो? ना कहा जी आपको नहीं जानते तो किसको जानते हैं, आप हमारे सरदारों में से हैं। कहा तुम्हारा खैर खाऊं या बद खाऊं? उनको तो नहीं बताया मैं कलमा पढ़ चुका हूं। कहा खैर खाऊं के बद खाऊं? कहने लगे जी खैर खा हो और इसी लश्कर के साथ आए हो? कहा जी हाँ। कहा तुम्हें एक मशवरा देने आया हूँ। उन्होंने कहा क्या मशवरा है? तो नुआइम बिन मसूद ने कहा काब बिन असद से तूने बड़ी नादानी की है मोहम्मद से मुआहदा तोड़कर। अगर ये कहते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो पहचान जाता वो।
इन्होंने हजूर से इजाज़त ली थी कि यार रसूल इजाज़त है ना, बात जैसे भी कर लूँ। आपने कहा इजाज़त है। कहा तुमने बड़ी बेवकूफ़ी की मोहम्मद से मुआहदा तोड़ कर। उन्होंने कहा वो कैसे। कहा तुम्हें इतनी भी अक्ल नहीं है, तुम मदीना मुनव्वरा शहर के पास रहते हो, ये सारे परदेसी हैं, ये दूर से आए हुए हैं, ये कितने दिन यहाँ ठहरेंगे, 15 दिन 20 दिन महीना 2 महीने, आखिर इनका राशन ख़त्म हो जाएगा। 15-20 दिन तो गुजर चुके हैं, मुसलमानों को फतह नहीं कर सके, आखिर ये वापस चले जाएंगे। जब मोहम्मद वापस आएगा तो सीधा तुम्हारा रुख करेगा, तुम अकेले पड़े होगे उस वक्त, ये तो सारे तुम्हें छोड़ के चले जाएंगे, तो तुम्हें तो वो जल भून देंगे। उसने कहा उफ़ो, तुमने बड़ी सच बात की है, अब बता क्या करूँ, इसका हल बता। उसने कहा इसका हल मौजूद है। कहा बता। कि इसका हल ये है कि देखो, तुम्हें अबू सुफियान ने कहा कि अपने बंदे हमें दो, हम मोहम्मद से लड़ते हैं, तुमने काम ठीक है, हम तैयार हैं, तो अब वो तुम्हें बेयारो मददगार छोड़कर भाग जाएगा, तुम उसे 70 आदमी अपने पास गिरवी रखवा लो। तुम अबू सुफियान को कहो कि 70 आदमी दे, हम अपने पास रखते हैं, कि अगर हमें नफरी की ज़रूरत पड़ी तो हम उनको पीछे से इस्तेमाल करेंगे, और दूसरा हमें तसल्ली भी हो जाएगी कि तुम हमें छोड़ के भाग नहीं जाओगे, कि हमने आखिर तुम्हारा साथ दिया है। उसने कहा ये ठीक है कि अगर वो 70 आदमी देगा तो 70 आदमी छोड़ के कैसे भागेगा हमें, और अगर भाग भी गया तो 70 जंगजू हमारे पास होंगे। और कहा एक और भी करो, बनू गतफान के पास भी भेजो अपना बंदा, उनको को भी 70 आदमी दो हमें, उनका 150 आदमी तुम्हारे पास जंगजू लड़ाका किस्म का आ जाएगा, तो तुम्हारी नफरी भी बढ़ जाएगी, तुम्हें इत्मीनान भी हो जाएगा, भाग के भी नहीं जाएंगे। उसने कहा ये ठीक, इधर इनको ये कर, सीधे इधर आए कुरैश में अबू सुफियान के पास, यही नुआम बिन मसूद, उनसे कहा कि मैंने तो बड़ी अजीब खबर सुनी है। उन्होंने कहा क्या। कहा मुझे पता चला है कि काब बिन असद बनू कुरैज़ा का सरदार, वो अपने तोड़े हुए मुहदे पर नादिम है, वो फिर मुसलमानों के साथ मिलना चाहता है, और देखो अगर वो मुसलमानों के साथ वाकई मिलना चाहता है तो ख्याल करना अब अपने बंदे ना उधर भेजना, ऐसा ना हो कि तुम अपने बंदे उधर भेजो और मुसलमानों के साथ मिल जाए, तुम्हारे बंदे तुम्हारे खिलाफ ले चले, और हो भी सकता है कि वो तुमसे बंदे मांगें, क्योंकि वो नादिम हो चुके हैं अपने फैसले पर, अब वो मोहम्मद का साथ देना चाहते हैं, नफरी उनके पास कम है, अगर तुमसे बंदे मांगे तो बंदे ना देना उनको। उन्होंने कहा बात ठीक है, अगर ऐसा हुआ तो ऐसे कर लूँगा। उनको कहकर फिर बनू गतफान के सरदार के पास आ गए, उनको भी यही बात की। जब ये बात की तो इधर उन्होंने सोचा कि यार ऐसा ना हो कि वाकई ये नादिम हो चुके हों, हम जल्दी वक्त से फ़ायदा उठा लें, अभी उनको कहें भी हमला करो, कबल इसके कि वो फैसला कर दें कि हम नादिम हो चुके हैं। तो अबू सुफियान ने पैगाम भिजवा दिया इकरमा बिन अबी जहल के हाथ, बनू कुरैज़ा के सरदार के पास, उनको कहा कि कल, ये जुमे का दिन था, कहा कल हमला कर दो, तुम पीछे से हमला करो, हम आगे से हमला करते हैं। जब इनका अबू सुफियान का कासिद वहाँ पहुँचा बनू कुरैज़ा के सरदार के पास, उसने कहा देखो हमारी 2 शर्तें हैं, जाकर अबू सुफियान को बता दो। एक तो यह कि कल हफ्ते का दिन है, हम हफ्ते के दिन नहीं लड़ सकते, क्योंकि यहूदियों के यहाँ हफ्ते का दिन मुकद्दस दिन होता है, तो हम ऐसा ना हो कि अल्लाह के अजाब में आ जाएं, एक तुम कल नहीं लड़ सकते, दूसरा क्या पता तुम कल भाग जाओ, तो तुम ऐसा करो कि उनको को 70 आदमी हमारे पास गिरवी रखो, हम इत्मीनान तो दिलाओ कि हमारे साथ हो। उसने कहा जी पैगाम पहुँचा देता हूँ। उसने जब पैगाम पहुँचाया अबू सुफियान को, तो अबू सुफियान ओफ हो ना हो, नुआम सच कह गया था, ये वाकई कोई ना कोई दाल में काला है। अब यहाँ बनू गतफान के सरदार को अबू सुफियान ने कहा कि तू भेज कासिद, तू बंदे मंगवा ले, उनको को पीछे से हमला करो। जब इनका कासिद गया तो उसने वहाँ भी यही भी पैगाम दिया, तो फिर बनू गतफान के सरदार ने अबू सुफियान को बताया कि हमें भी ये पैगाम मिला है। उसने कहा बिल्कुल सच कह गया था नुआम, वो हमारे खिलाफ हो चुके हैं, हमारे बंदे लेकर हमारे खिलाफ इस्तेमाल होना चाहते हैं, लिहाजा हमने उनको बंदे नहीं देने, उनको कहना है कि हमारा साथ छोड़ना है तो छोड़ दो, हम तुम्हें बंदे नहीं दे सकते, क्योंकि उसने कहा था अगर हमारा साथ लेना है तो बंदे भेजो, इधर से पैगाम मिला हम बंदे नहीं भेज सकते, उसने कहा हम तुम्हारा साथ नहीं देते। जब उन्होंने इनका साथ नहीं दिया, एक कबीला तो टूट गया, जब ये आपस में टूट गया तो इनके पास इधर से राशन ख़त्म हो गया था। जब राशन ख़त्म होने लगा तो अबू सुफियान कहने लगा बनू गतफान के कबीले को, असल में तो उन्होंने साथ देना था, हमने जंग लड़नी थी, राशन ख़त्म हो रहा है तो राशन किधर से आएगा, हमला कैसे करेंगे, अब हमें वापसी की कुछ सोच सोचनी चाहिए। ये इस इधर डावाडोल थे, उधर जो अगली रात आने वाली थी, अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाते फ़अरसलना अलैहिम रीहं व जुनूदन लम तरौहा, अल्लाह ने उस रात आंधी भेज दी, रात को इतनी ज़ोर से आंधी आई कि उनके जानवर बिदक कर भाग गए, उनकी बड़ी बड़ी देगें उलट गईं, खैमे उखड़ गए और जानवर रस्सियाँ तुड़वा गए, बाज़ जानवर गिर कर मर गए, तो उनमें तो खलबली मच गई कि अब तो हमारे पले कुछ नहीं रहा। तो उनमें जब खलबली मची तो मुसलमानों को उसका कुछ अंदाज़ा हो रहा था कि वो परेशान है और भागने के चक्कर में है। आपने इस मौके पर हुज़ैफ़ा बिन यमान को भेजा कि जाओ पता करके लाओ उनकी क्या सूरत हाल है।
आपने ये भी कहा था कि हरकत ना कीजियो, वो फजाइल माल में तफसीली वाक़ है, ये वहाँ गए तो वहाँ आवाज़ें लग रही थी, चल दो वापसी, चल दो वापसी, चल दो। इन्होंने अल्लाह के नबी को आकर बताया कि वो वापस जा रहे हैं। सुबह जब हुई तो मैदान साफ था, सब भाग चुके थे, मुसलमान पूरी फतह और पूरी कामयाबी के साथ वापस मदीना आ गए। और कुरान का ये वाक़या सूरतुल अहज़ाब का हमें यह पैगाम दे गया, जब आदमी ईमान के साथ हो, अमल सालेह के साथ हो, नबी की ताबेदारी और ग़ुलामी में हो, तो अल्लाह की मदद इसी के साथ है। और दूसरा ये पैगाम दे गया कि जो आदमी हक पर हो और वो कुछ कर गुजरे जो उसके बस में है, आगे जो बाकी बच जाता है वो अल्लाह अपनी कुदरत से कर देता है। अल्लाह ताला कुरान और हदीस के इन पैगामात पर हमें अमल करने वाला बनाए और हमें इससे सही रहनुमाई लेने वाला बनाए। अगला जुमा इंशाल्लाह शाबान का महीना शुरू हो चुका होगा, शाबान के बारे में कुछ अर्ज़ करेंगे। अल्लाह ताला हम सबको कुरान सुन्नत वाली ज़िंदगी अता फरमाए।